तो गाइस ये है दुनिया का सस्ता स्मॉल रूबिक क्यूब। ये तो सॉल्व करने के लिए आपको बहुत टाइम लग जाएगा। ये आपका रोटेट देख सकते हैं बहुत डिफिकल्ट है। तो इससे भी और छोटा हमेशा टूट जाता है, आप देख सकते हैं। तो इससे भी और छोटा रूबिक्स क्यूब है जो कि स्मॉलेस्ट रूबिक्स क्यूब है, वो बहुत महंगा पड़ता है। ये सस्ता वाला स्मॉल रूबिक है, तो इसको सॉल्व करने में बहुत टाइम लगता है। तो चलो सॉल्व करते हैं इसको। तो ये स्क्रैम्बल हो गया, तो अभी सॉल्व करते हैं। 3, 2, 1। तो गाइस हो गया, देख सकते हैं। तो गाइस हो गया, कंप्लीट हो गया।